हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल आरएन मेडिकल। तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे सिनारेस्ट सिरप के बारे में। सिनारेस्ट सिरप एक मुख्य रूप से खांसी की दवा है जिसका उपयोग बलगम और सूखी खांसी के लिए किया जाता है। इसके अलावा यह सिरप सर्दी, जुकाम, बंद नाक, बुखार, सिर दर्द, नाक बहना, गले में इरिटेशन, फ्लू, छींक, आँखों से पानी आना, स्टिफनेस और नेजल कंजेशन से राहत देने में बहुत प्रभावी माना जाता है। और दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे सिनारेस्ट सिरप की कॉम्बिनेशन के बारे में, इसके यूजेस और बेनिफिट्स के बारे में, और इसके डोजेस क्या क्या हैं, और इसके साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में, और इसको कब नहीं लेनी चाहिए, और इसकी सावधानियां क्या हैं, और इसको स्टोर कैसे करें। तो दोस्तों, पहले बात करते हैं इसके कॉम्बिनेशन के बारे में। तो दोस्तों, इसके कॉम्बिनेशन है क्लोरफेनिलामाइन मैलेट 1 mg, फेनल्फेराइन 5 mg, पैरासीटामोल 125 mg, सोडियम साइट्रेट 60 mg। अब बात करते हैं इसके यूज़ और बेनिफिट्स के बारे में। सामान्य तौर पर रोगी की निम्नलिखित स्थितियों और विकारों के लिए डॉक्टर द्वारा सिनारेस्ट सिरप की सलाह दी जाती है, जैसे कि सर्दी, जुकाम, बंद नाक, बुखार, सिर दर्द, नाक बहना, गले में इरिटेशन, एलर्जी, फ्लू, छींक आना और आँखों से पानी आना और कंजेशन आदि को ठीक करने में सिनारेस्ट सिरप का उपयोग किया जाता है। और अब बात करते हैं सिनारेस्ट सिरप के डोजेस के बारे में। दवा का इस्तेमाल डॉक्टर के अनुसार ही करें। यदि टैबलेट के फॉर्म में है दवा तो उसका डोज mg, gm और माइक्रो जीएम में दिया जाता है। वही जब बच्चों को दिया जाता है तो वह सिरप रहता है तो फिर उसको ml में दिया जाता है, लेकिन रहता है वह mg में ही। जब मरीज को सुधार होने लगता है तो उस हिसाब से दवा में परिवर्तन किया जाता है, लेकिन कुछ मामलों में खुराक कुछ इस प्रकार होता है। सिनारेस्ट सिरप को खुराक दिन में 2 से 3 बार ली जा सकती है और डॉक्टर द्वारा रोगी की स्थिति के अनुसार ही दी जाती है। इसलिए डॉक्टर की सलाह के बाद ही इस दवाई का नियमित सेवन शुरू करें। सिनारेस्ट सिरप के लंबे समय तक इस्तेमाल करने पर स्वास्थ्य के प्रति खतरा बढ़ सकता है, इसीलिए इसे लंबे समय तक उपयोग करने से पहले डॉक्टर से ज़रूर पूछ लें। ओवरडोज की कंडीशन में डॉक्टर द्वारा दिए गए कैप्सूल से अधिक लेने से साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं। यदि आपको कोई दुष्प्रभाव मिले तो अपने चिकित्सक से सलाह ज़रूर करें। खुराक भूल जाने पर अगर खुराक भूल गए हैं तो मिश्रित खुराक को छोड़ दें और अगले खुराक के साथ आगे बढ़ें। अब बात करते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में। सिनारेस्ट सिरप के इस्तेमाल से बहुत से साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं। वैसे तो बहुत कम ही लक्षण देखे जाता है, लेकिन अगर सिस्टम्स उत्पन्न होता है और अधिक देर तक बना रहता है तो कृपया अपने डॉक्टर से ज़रूर सलाह करें। इसके साइड इफ़ेक्ट हैं ओलिगुरिया, पीलिया, वोमिटिंग, थकान, चकत्ते पड़ना और मिचली, बार बार प्यास लगना, मुंह का सूखना, ब्लड प्रेशर का बढ़ जाना, खुजली और नाक खुजाना, नींद आना, सुस्ती सी होना, सिर चकराना, पेशाब का रंग डार्क होना। और अब बात करते हैं सिनारेस्ट सिरप को कब नहीं लेनी चाहिए। काला मोतियाबिंद, दमा, हृदय रोग, गुर्दे की बीमारी, लीवर रोग, COPD, एनजाइना, हृदय रोग, कोरोनरी आर्टरी डिजीज, शुगर, थायराइड, ड्रग एलर्जी और शाक, लीवर रोग, शराब की लत और फेनिल कीटोन्यूरिया, न्यूट्रोपेनिया। यदि आपको इनमें से कोई भी बीमारी है तो आप सिनारेस्ट सिरप को नहीं ले, क्योंकि इससे आपकी स्थिति और बिगड़ सकती है। और अगर आपके डॉक्टर फिर भी उचित समझते हैं तो आपको यह बीमारियां होने के बावजूद भी सिनारेस्ट सिरप ले सकते हैं।
और अब बात करते हैं सिनारेस्ट सिरप की सावधानियों के बारे में। अल्कोहल को दवा के साथ लेने पर हानिकारक प्रभाव पड़ता है। किडनी और लीवर रोगी पर भी यह इस दवा का असर थोड़ा बहुत पड़ता है। हाइपरसेंसिटिविटी वाले रोगियों को यदि दवाई से बचना चाहिए। स्तनपान कराने वाली महिला को इस दवा का सेवन करने से पहले डॉक्टर की सलाह जरूर लें। अपने डॉक्टर को अपनी बीमारियों और एलर्जी के बारे में बताएं। तेज़ बुखार होने पर सिनारेस्ट सिरप का इस्तेमाल ना करें। कृपया उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर को ज़रूर बताएं। यह है सिनारेस्ट सिरप की जानकारी। और दवाइयों की जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। और यह वीडियो सिर्फ आपकी नॉलेज के लिए थी। कृपया करके खुद से कोई भी दवा का उपयोग ना करें। अगर आप कोई भी दवा का उपयोग करना चाहते हैं तो पहले अपने डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें। और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, जिससे कि आपकी तरह सबको इस दवाई की नॉलेज मिले।